कैमरा लाना था यार। कल वो फील्ड दिखा दोबारा हाँ फील्ड भी गायब हो गया था। चले गया हुआ अच्छा अगस्त्यमुनि में ज्यादा हुआ डैमेज। टूट गया यार। वो ले आए, उस परिवार को ले आए। ना ना कहाँ लाए? इधर वाले गेट में गए होंगे पहले। यार 2-4 तो उनके पास भी थे यहाँ पर, ये NIT वालों के पास, वो भी तो रेस्क्यू के लिए लगा सकते थे। कम हुआ पानी, कम हुआ। पानी वो देख, लहर देख, यहाँ ये धीरे धीरे यहाँ आएगा। देख मैंने सुना था आज तक IIT में पानी भरता। गेट ऊपर आ गए पानी का। गेट डूब गए, गेट पूरे डूब गए। देश पर एक बदला। वो क्या ट्रक है क्या? वो ट्रक है यार। वो गेट है, वो ट्रक है, देखो वो ट्रक है। आपकी गाड़ी किधर है? आपने भी निकाली गाड़ी? बहुत देश पाल के लिए लगा रहा। गेट पे पानी बढ़ रहा है यार, तो जूम उतना ही है ना। चल वापस चले। ले रहे थे यार, कल थोड़ा बढ़ा बढ़ रहा है भाई, बढ़ रहा है। ये खुला था पूरा, ये खुला था। दीवार देख जेंटी है उसकी। पूरा खुला था। गेट भी ले लेने का, वो जो गेट और नीचे डूब रहा है। ले लिया, जूम दिया जाता है। आगे वाला ले लेना, ट्रांसफार्मर ले लिया, आ जाएगा आगे रहा है ना। मर रही यार मछली।